नाजरीन, कच्ची रोटी मत खाएं, ये आपको बीमार कर सकती है। कच्चा प्याज खाओ, दिल की धड़कन बेहतर होगी। जो ख़वातीन बालों को काले और घने रखना चाहती हैं वो नहाने के बाद बालों में नारियल का तेल लगाया करें, बाल कमज़ोर नहीं होंगे। एलोवेरा में हल्दी मिलाकर चेहरे पर लगा लो, दाग दूर हो जाएंगे। ख्वाब में बस में सफ़र करते देखें तो जान लो खुशखबरी मिलने वाली है। पुदीने वाली चटनी को ज़िंदगी में शामिल कर लो, कभी थकावट महसूस नहीं होगी। नाखून जल्दी काटो, सुस्ती ख़त्म हो जाएगी। ताज़ा मूली खा लेने से सुस्ती दूर हो जाएगी। ज़्यादा ठंडे पानी से नहाने से जिस्मानी थकावट में इजाफा हो जाता है। ज़्यादा नींद आने का मसला हो तो अदरक वाला पानी पी लिया करो। शलजम कच्चा खाओ, दिमाग और नज़र तेज होगी। अगर आपको पेट का दर्द है तो पुदीने के पत्ते चबा लें। रात को वज़ू करके सोने से बरकत होती है। ज़्यादा पानी पीने वाला बंदा हमेशा ताकतवर और तवाना रहता है। ज़्यादा खाने वाला हमेशा सुस्त रहता है। ज़्यादा बोलने वाला कम अकल इंसान होता है। ज़्यादा मोटा बंदा कामचोर होता है। सूर्य रहमान को दिन में बार बार सुनने से जिस्म में कैंसर के सेल्स ख़त्म हो जाते हैं। जो लोग खड़े होकर कपड़े तब्दील करते हैं वो रिस्क की तंगी में मुब्तला रहते हैं। पाँव के बल बैठकर कोई काम ना करें, इससे आपकी नज़र पर असर पड़ेगा और नज़र कमज़ोर होती है। खड़े होकर कंघी करने वाले लोग जल्दी बूढ़े हो जाते हैं क्योंकि सीधा असर इंसान के दिमाग पर पड़ता है। पुरानी से पुरानी खांसी भी दूर करनी है तो अमरूद की राख खाएं। स्किन को नमक से मसाज करोगे तो स्किन अंदर तक साफ हो जाएगी और जिल्द की रौनक उभर आएगी। निहार मुँह अनार खाने से 10 दिन के अंदर सेहतमंद नज़र आने लगोगे। निहार मुँह टमाटर खाकर दूध पी लेने से खून ताज़ा और साफ होता है। गाय का दूध भैंस के दूध से हल्का होता है और ये कैंसर से बचाता है और जल्दी हजम हो जाता है। जब भी कुछ याद करने बैठें या एग्ज़ाम के दौरान पर्चा सामने आते ही भूल जाएं, तो अव्वल आखिर दुरूद इब्राहिमी के साथ सूरे अलम नशरा पढ़ लें, तमाम पढ़ा हुआ याद आ जाएगा। बाबा जी से किसी ने पूछा कि ज़िंदगी क्या है। बाबा जी ने हथेली पर थोड़ी सी खाक रखकर फूंक मार कर उड़ा दी और कहा, यही ज़िंदगी है। गन्ना चूसने से कभी जिल्द काली नहीं होती। जिस्म के रग रग में ताकत डालनी है तो निहार मुँह एक खजूर को पीस कर बकरी के दूध में डालें और पी जाएं। केला और अंडा एक साथ कभी मत खाएं, जिस्म के लिए निहायत नुकसानदेह हो सकता है। खाने से पहले गुड़ का टुकड़ा खा लेने से आप हमेशा जवान नजर आएंगे। शीशे को चमकाना है तो आलू के छिलके से साफ करो, चमक जाएगा। जिन लोगों के मुंह में अक्सर छाले हो जाते हों वो खाने के बाद सौंफ खाया करें। दही अगर ज़्यादा खट्टी हो जाए तो ज़ाया ना करो, उसमें अपने जेवरात वगैरह भिगो दें और धो लें, जेवर चमक जाएंगे। छोटे बड़ों के एलर्जी का बेहतरीन नुस्खा, नहाने के बाद थोड़ा सा सरसों का तेल उसमें चंद कतरे पानी के शामिल करके गीले जिस्म पर लगा लो और तौलिया इस्तेमाल ना करो। माँ बाप के झगड़े देखने वाले बच्चे नाफरमान बन जाते हैं। अगर आपकी टांगों का दर्द ना जाता हो तो रोज़ाना निहार मुँह 10 बादाम जो रात को भिगो कर रखे हों खा लो, चंद दिनों में दर्द चला जाएगा। सुबह उठने से परिंदों के लिए ताज़ा पानी रखने से बेतहाशा रिज़्क आता है। रोज़ाना एक छोटी इलायची ज़रूर खा लिया करो, बहुत फ़ायदा होगा। अगर आपको नींद ना आ रही हो तो 10 से 15 मिनट तक अपने आप को कोई हरकत ना दें, आपको जल्दी नींद आ जाएगी। सूरह यासीन रोज़ाना फजर की नमाज के बाद पढ़ने से हर जायज़ ख्वाहिशात पूरी होती हैं। एक केला रोज़ाना खाने से इंसान जहनी दबाव और बेचैनी से बच जाता है। दही गैस और कब्ज से बचाता है। छुआरे दूध में पकाकर खाने से कुव्वत बाह में इजाफा होता है। हसद करने वाले बंदे के लिए बस इतना ही काफ़ी है, आपको जब खुशी आती है तो वो उदास हो जाता है। अगर बदहज़मी हो जाए तो 3 गिलास ठंडा पानी पियो, आराम आ जाएगा।
वक्त पर सोने से टेंशन दूर होती है और इंसान का याददाश्त मजबूत होता है और इंसान का दिल सेहतमंद और तवाना रहता है। सांवले रंग को दूध जैसा सफ़ेद और चमकदार करना है तो गाय के दूध में बेसन मिलाकर चेहरे पर लगाओ। 4 चीज़ों से रिस्क की फरावानी रुकती है: धोखा देना, सूरज निकलने तक सोते रहना, नमाज में सुस्ती करना और झूठ बोलना। ज़्यादा आलू खाने वाले बंदे का वज़न ज़्यादा होता है। सर पर नमक वाला पानी लगा लिया करो, इससे जुए मर जाएंगे। घुटनों पर नीम और गर्म तेल लगाओ तो घुटनों में दर्द नहीं होगा। अगर आपका बच्चा मिट्टी खाता हो तो उसको केला और शहद मिलाकर खिला दें, मिट्टी खाना छोड़ देगा। केले के छिलके को चेहरे पर रगड़ने से निशानात दूर हो जाते हैं। पास्ता दिल की धड़कन को कंट्रोल करता है। याद रहे, किसी भी चीज़ का इस्तेमाल अपने मरीज के मशवरे के बगैर मत करें। यह सब आम मालूमात के लिए है। इस्तेमाल करने से पहले चेकअप करवाएं और डॉक्टर के मशवरे के मुताबिक इस्तेमाल करें। शुक्रिया।